माँ वो खामोश दुआ है जो हर लम्हा हमारे साथ रहती है। उसकी मोहब्बत बेगरज, उसकी कुर्बानी बेहिसाब और उसकी दुआएं जिंदगी का सबसे बड़ा सहारा हैं। माँ का प्यार जख्मों का मरहम और उसकी गोद जन्नत का सुकून है। वो अपनी हर खुशी कुर्बान करके हमारी दुनिया रोशन करती है। माँ के बगैर तो घर में रखी चीजें नहीं मिलती और तुम सुकून ढूंढ रहे हो। माँ बाप दुनिया की हर एक ठोकर बर्दाश्त कर सकते हैं, सिवाय औलाद के हाथों लगी ठोकर के। अल्लाह हमारे माओ को हमेशा सलामत और सेहत याब रखे।